हेलो दोस्तों, देखिए इंडक्शन चाइना हमारा का इंडक्शन है। अब इसको एक बार चालू करके देखिएगा दोस्तों। देखिए पहले ऑन कर लिया है। देखिए बहुत पावर का है, 2000 वाट का है, लूट नहीं लेता है दोस्तों। अब उसका एक कनेक्शन हटाएगा। देखिए दोस्तों, एक तार का लाइन कनेक्शन काट दिया है। अभी फिर से एक बार ऑन करके देखिएगा दोस्तों। देखिए दोस्तों, अभी ऑन करके लाइन आ गया है। देखिए लाइन आ गया है, वहाँ पर देखिए लाइन बत्ती जल रहा है। एक बार ऑन करेगा दोस्तों। देखिए ऑन हो गया है। एक वायर फिटिंग किया है। अब इसका वोल्टेज कम आएगा। देखिए कम हो गया। अभी दूसरा वाला को जलाएगा। देखिए दूसरा वाला भी जला है। उसका बहुत पावर का है, उसलिए बार बार एनसीबी गिर जाता है दोस्तों। हो गया है। अब उसका बॉडी पूरा फिट कर देगा दोस्तों।